ਇਹ ਕੁੱਤੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੈਠਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਜਾਣਾ ਡੇਰੇ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਘਰੋਂ ਡੇਰੇ 'ਤੇ ਜਾਂ ਡੇਰੇ ਤੋਂ ਘਰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦੌੜਨਾ ਵਾਹ ਤੇਰੀਆਂ ਛੂਟਾਂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਕੁੱਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ ਲੜਦੀ ਵਿੜਦੀ ਰਿੰਦੀ ਕੁਟਿੰਦੀ ਅੱਪੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਡੇਰੇ 'ਤੇ असां अगले दिन जी खोती लेंदी है वो टैस्ट च फेल हो गई है मतलब हम टैस्ट किया गल ये की आई जिन्होंने को लेंदी आई भाई टोर आते टुर पई तो ठीक है वो इतों अस जोईए नमान लैन गया पट्ठे तकरीबन 2 किलोमीटर इतों जो जेल तो निकली है बड़ी स्पीड ना बजी है फिर उन्हें पता लग गया पिंड अज ढेर सारा है 2 किलोमीटर चल के उनकी वो स्पीड हो गई है जी क्या आम खुशियां की होंगी है मट्ठा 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 आराम आराम नाल मसां उत्थे अपड़ी उत्थे पट्टे छट्टे वढ़ के जिस टाइम लद रहा है लद के स्टोरी के तकरीबन 1 किलोमीटर चल के वो खड़ो रही है बड़ा टोरिया ने फिर पता जट जिवें टोर दे डंगरां ने उन्हें बड़ा अपना हरबा लाया है लेकिन वो नहीं टुरी फिर मैंने फोन किया यार मोटरसाइकिल लैके आ ये टुरदी नहीं पई तो पट्ठे लै जा मैं मोटरसाइकिल लैके गया पट्ठे मोटरसाइकिल ते रख के लिआंदे ने वो फिर उन टोर के लिआंदा है डेरे तक वो फिर साइयां फोन किया शामी मैं भाई रेंज ना होवे खोती दवाड़ी सन बड़ा जलील किया वो अस डेरे वापस बने आए जे वो अगों आते ने भाई जी कोई नहीं डर तुम इं परेशान हो गए हो वैसे 2-2.5 महीने वेली रही है तो टोर दे स्टोरी पाना आई मैं आखा यार टेस्टिंग वास्ते ये उस बंदे ने टोर ना आई जेड़ा कदाइयों जिंदा कोई नेड़े वाही होंगी जिंदी 1 किलोमीटर या 1.5 किलोमीटर वो इतना तो भी बजती गई है उन्हें लग्या भाई ये केड़ा काम है फिर जिस टाइम अस वेख्या काम तो ढेर सारा है उस टाइम की स्पीड स्लो हो गई है फिर असीं वापस ही घर आए हैं साडी बकरी सूह पई है माशाअल्लाह कल 2 लेलियां दित्तियां सन भाई होरी हुण बड़ी मेहनत नाल जो है ना प्यार मुहब्बत कर रहे हैं नाल दुध पिवा रहे हैं इन्हां दी मुहब्बत जिहड़ी है वो बड़ी मेहनत नाल हुंदी है ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਗਵੀਂ ਬੱਕਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮਾਂ ਆ ਰਹੀ ਦੂਜੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਤੇ ਡੱਬ ਨੇ ਰੱਤੇ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਾਲੀ ਚਿੱਟੀ ਹੈ ਰੱਜੀ ਹੋਣੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੀ ਰੱਜ ਗਏ ਨੇ रज जान उस टाइम उंजी नहीं पीनी छड़ दिंदियां ने हुण जिन्ने भी दूर धार लाया उन्हें आके नेड़े ही पाने बकरी दे धुप ना धुप च पै जाणगे सर्दी है ना लेली हुण असीं बन छड़ी है ये हुण तंग करदी पई आई सानूं बहुत ज़्यादा तंग कर रही है हर शायद ट्रक मारदी पई आई बकरी नाल ही बन छड़ी दी हूँ जिस टाइम दिल करो दुध पी लेंदी है आ जाओ सर अच्छा खोतियां सारियां टेस्ट में फेल हो गई फिर तंग आके बस खोता ले लिया है बच्चा ही बेचारा पर माशाअल्लाह दौड़दा बड़ा थकदा नहीं भजदा जांदा ते भजदा आउंदा ना इनदी रस्ते च स्पीड स्लो हुंदी है ना थक के खड़ोंदा है इस ये बड़ी खूबी है इनदी और आईं दी सन जानवर चाहिदा भी है जेड़ा नॉन स्टॉप होवे वे है कुछ है लेकिन जेड़ी आवाम राह च वेंदी है ना उन्हें वेख के कचरा बड़ा निकलदा होंदा वेखो निकल जाए भजदा खेडा पिया इन जोना थोड़ा जिहा औखा है तंग करदा है आवा लो जी जो पिया पिया मेरी डट होया पिया इंजोना बड़ा औखा है मोबाइल रख के ते गोल पा के जो है बच्चा है तरंदा है बड़ा जिस टाइम जो आवे तो खिलारना हो तो फिर एक ही बंदे का खिलौना है
निक्का बच्चा बेचारा तरंदा बड़ा है। ओ खलो जा खलो जा खलो जा खलो जा। की रह गया? सोटी रह गई और सोटी लैन चला और फिर भी मैं फड़ के खलोते हैं तो नहीं तो अन्ने बाज तो आई निकल जाना सज्जे खब्बे। अच्छा मार दो ना बड़ा नहीं मारना हम पिछा रख बुआ खोलन दे वेस के आराम सजे खब्बे ए सजे खब्बे वेखण को नहीं देंदा। अल्लाह हाफिज चोरी साहब टुर गए पट्ठे लैन ए माशाल्लाह इस स्पीड ते जांदा हुण क्या बात है। खोतियां जड़ियां ना ओह् टुरदियां ही नहीं क्योंकि पिंड है ढेर सारा इत्थे सिर्फ खोता ही कामयाब आई इस वजह तो फिर लिया है जुना थोड़ा जा औखा है इंदे वास्ते थर्ड पर्सन होंदा ना मैं तां जुपदा पिया भी खाना आई मतलब वो कैमरा फड़ी रखदा मैं तो समझाया कोई एडा मुश्किल बनाना जोना लेकिन उन्होंने फड़ के चंगा जोर ना रखना है इन्होंने बड़े घोड़ पाए ने तां जोया है थोड़ा औखा जोना लेकिन 5 मिनट औखे होना है उस तो बाद बस जान होनी करना होंदा है बाकी कम सौखा ही है सारा कोती हो साऊ भावें हो जो लवी लेकिन टुरे ना तो फिर उनका फायदा कोई नहीं। बकरियां के पट्ठे कोई नहीं कुसरा पाना है और कुसरा पे है असल च मौसम में बहार का शुरू हो वेखो ना तूत गुल कटते पे ने इस वजह तो पत्तर जड़े ना वो अगे पाई दे ने मतलब डालियां पढ़ के लिया के पाई दियां ने बकरियां ने वो शौक ना खादियां ने और मौसम इंदा डालियां तो हैं कोई ना इस वजह पट्ठा ते राह छड़ियां ने अगे पट्ठे ना खादियां जिस टाइम डालियां होंदियां पट्ठे तो बिल्कुल इंजे वधे रहने अगे चुक के फिर खुरली पा छड़ने हूँ बेचारियां दी वाह कोई नहीं वेखो किवें जुड़ी है लैने नाल उन्हें कि खांदी नहीं जिस टाइम आई उस टाइम डालियां होंदियां तूत जंगली तूत दरेक वो ही खांदी आई पट्ठे पाने सुख जाने खांदियां हूँ जुड़ियां ने एक माशाल्लाह आ तंगारी भी जुड़ी है एक दूजी तो खुरली भी खा रही है हूँ तरह बखरे पाए देने सुई उस कल सारा दिन क्या खाधी कोई नहीं राती भी जड़े पट्ठे में रखे आन तंगारी चो पे रहे ने हूँ बस कुतरा जड़ा ना वो रखिया बखरा तां खांदी पई है इन्होंने अगे शै कोई नहीं इन्होंने पानी है तंगारी च खांदी पई है चादर च ना थोड़े पा करके सुटने पट्ठे पा छड़े ने बकरियां माशाल्लाह वो उदो छड़ के तंगारी विचों इत्थे खान लग पई है नवीं जगह ते पई है लेली करम वाली इंदी है बई बन्नी उस पासे भी थल्लों हुंदी अंज निकल आउंदी इत्थे आके उंदा शायद मूँह पड़दा नहीं मन परेशान हो जांदी हुण की करां मैनूं इस गल नहीं आउंदी लेकिन बकरियां रखनियां जेहड़ियां बड़ियां औखियां ने मझां जितना खांदियां ने जितनी मझ खांदी है ना जितनी उंदी बाजड़ है ना उतनी ही दूं बकरियां दी बाजड़ है हुण तो माशाल्लाह त्रीजी भी हो गई है तो 2 नाल होर भी आ गई अल्लाह पाक कीता है करम लेकिन सामणियां बड़ियां औखियां ने डालियां हैं कोई ना डालियां शुरू होन दियां हुण माशाल्लाह शुरू हो गया मौसम वेखो हम बहार आई है गोल निकलते पे ने तूत ते वेखो इन्होंने दिन बहार आई हुण अल्लाह खैर रखे तो यूं ही पत्थर होने दे डालियां शुरू हो जान दियां फिर को पट्ठे का सरफा होना है इन्हों की खुरली निरा बो ही है इन्होंने दिल भी है हुण सन सब्बी भाण आ गए नहीं चौधरी साहब लैके पट्ठे कैसा रहा सफ़र हैं ते आउन लगियां वाह माशाल्लाह देखो रेडी है जो है बिल्कुल बच्चा लगता है लेकिन माशाल्लाह बजदा जांदा ते बजदा ही आउंदा है की चेक कर रहे हैं मोबाइल चो यार
हैं मैं मोबाइल चला रहा मोबाइल च की शै वे जेह्ड़ी चला रहे हैं गेम केह्ड़ी गेम मैनू भी दिखा के यार गड्डी वाली गड्डी वाली यस चला हाँ आइंदे मोबाइल से भी नहीं क्या आने सिर्फ 555 ते कॉल करके या कॉल सेंटर से कॉल करके ते आवाज़ां सुनी दियां जेह्ड़ियां जां गेमां खेढी दियां अज खैर खां ओह ਇਹ गेम है बच्चा खेल रहा है आओ जी ये की खांदा पे आओ जी चिंटू बेटा अच्छा रोटी खा रहे हो अंज क्या बातां ने थोड़ियां यार मूली आई रोटी जी जी तेरी मूली वाली है तो तेरी जेह्ड़ी है मैंने शक है खाधी है गुड़ रखी बिच सालन है तू की मीटर पट्टू में पुत्र अपना पट छड़ पर ढा ने थल्ले थल्ले वगा खोल के बाण छड़ पर वट्टा लिया के मार इनके उत्ते ओ ना जाई ना मारी वट्टा ਉਹ ਸੱਚੀ ਮੁੱਛੀ ਦਾ ਵੱਟਾ ਲੈਣ ਟੁਰ ਗਿਆ ਆਖਿਆ ਤੇ ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਸਾਮਾਨ ਖਲੋ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਹੈਲੋ ਬੱਚਾ ਗੇਮ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਤੇ ਬੇਲੀ ਹੁੰਦੇ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਗੇਮ ਖੇਡਦੇ ਆ